हेलो गाइस, नमस्ते जोहार। देखिए, खस्सी का हड्डी का सूप बनाएंगे। देखिए, गोटा लहसुन भी डाल रहे हैं, अदरक भी थोड़ा डाल रहे हैं, और थोड़ा काला गोलकी पाउडर डाल रहे हैं, नमक डाल रहे हैं। हेलो गाइस, नमस्ते जोहार। देखिए, सूप बन के तैयार हो गया है। खस्सी का गोड़ी हड्डी तैयारी हो गया है। सूप पीजिए तो मस्त हो जाइएगा ठंडा का मौसम में। देखिए।